आजा बेटे कैंपिंग करेंगे। बीबी जी कुछ कैंपिंग करवा रहे हो तुम, बड़ा ही मजा। मैं बता रही हूँ एक असली भूत भी है। यहाँ से चले जाओ क्या वसीम की गांड मारने हो क्या है? ताने ऐसा थप्पड़ मारूंगा गांड पे, आने वाली 7 मिनट रीलोड होने की आवाज किधर आई? पीछे देख बहन के लोड़े। गिले सूट ढूंढ के अकेला करूंगा, चुप चुप के